नमस्कार ओडिशा लघुचाप पर लघुचाप लघुचाप पर लघुचाप पुणी एक लघुचाप आसंता 24 रु 48 घंटा मध्य सृष्टि हेब कौटी दक्षिण ओडिशा उपकूल बंगोपसागर में ताने कोरापुट मालकानगिरी नवरंगपुर रायगड़ा प्रचंड घांटब यो लगाण वर्षा प्रबल वर्षा सेठी भी बन्या परिस्थिति सृष्टि हेब पूर्वर सृष्टि है कौटी ना आपणकर उत्तर ओडिशा उत्तर उपकूल ओडिशा बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा सुवर्णरेखा नदी में छह थर बन्या आसिला ता सहित ब्राह्मणी नदी बैतरणी बुढ़ा बलंग एसबू नदी मानक जलस्तर कौटी विपद संकेत तो कौटी सतर्क संकेत उपर प्रभावित होगा किंतु एहारी मध्य जहाँ किसी सूचना आसूची धीरे धीरे एसबू एरिया मानक जलस्तर कमिला जो बन्या पानी 50-60-70 पंचायत भितर पशि बर्तमान आउ 40-45 पंचायत भितर बर्तमान बन्या पानी रही स्थिति धीरे धीरे स्वाभाविक होउची किंतु राजस्व मंत्री सूचना देइछंती जेते दिन चाहिए जनसाधारण माने रही पारिबे कोठी बात्या आश्रयस्थली रे किंतु वर्तमान भी बन्या पानी छाड़िले मध्य गाँ मानक कादुओ पचर पचर घर भितर कादुओ पचर पचर बाहर पानी पचपच तेणुक चलवा मुस्किल हो तो संपूर्ण मात्रा रे सुखिला पाग कलापर जनसाधारण माने घर को फेरी पारिबे आउ जेते दिन चाहिए रही पारिबे सुखिला खाद्य रंधा खाद्य इलेक्ट्रिसिटी व्यवस्था 24 घंटा पानी जलर व्यवस्था ये सबू महजूद रखापी परामर्श दि जाइए अधिकारी मानू ता सहित जाणिक रखु यार भितर आउ एक अपडेट आसूची कौन ना जो लघुचाप घनीभूत होता दक्षिण ओडिशा उपकूल जो कि 4 दिन है लगाण वर्षा प्रबल वर्षा लगिक रही कोरापुट मालकानगिरी नवरंगपुर रायगड़ा गजपति गंजाम कंधमाल कलाहांडी एसबू जिला मानक वर्षार परिमाण आज आहरी अधिक मात्रा बढ़ कहीं आउ एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि हो जो कि दक्षिण ओडिशा रे प्रचंड वर्षा घांटब जहाँकि प्रथम आपण जनइली मालकानगिरी कालीमेड़ा MB96 पोल उपर पुणी जल प्रभावित हम पाखापाखि 5-7 फुट उपर सेमती विभिन्न एरिया मानक पहाड़ धसब विभिन्न एरिया मानक भूस्खलन हो विभिन्न एरिया मानक जलबंदी परिस्थिति सृष्टि हो विभिन्न एरिया मानक फ्लाश फ्लड बा हठात बन्यार आशंका रही है आपने निहाती अलर्ट रे निहाती सतर्क सचेतन रे जाणिक रखु बहु एरिया मानक जो चाषबास आपने भी संपूर्ण नष्ट हो पाए दक्षिण ओडिशा जिला मानक कारण उपकूल ओडिशा तो हजार हजार हेक्टर जमी संपूर्ण मात्रा नष्ट होती जो राजस्व मंत्री अलरेडी सूचना देते कि बन्या पानी छाड़ा मात्रे तुरंत क्षयक्षतिर आकलन करके आर्थिक सहायता दिज्व जहाँकि आपणकर फल फसल चाष नष्ट होदी आपने पनिपरिया लगे नष्ट होदी आप धान चाष करेंगे तली रही है भी नष्ट होता भरणा करा सहित जदि आपण घरे पानी पशिकी आसबाबपत्र नष्ट हो तार एक गवर्नमेंट भैल्युएसन करके आर्थिक सहायता दिज्व किंतु जाणिक रखु 10,000 नष्ट होते टंका 200 कि 500 कि 1000 मिल समुद्र को संख्ये कारण सरकार संपूर्ण क्षयक्षतिर केबे हेले आकलन करके पैसा दियंती नहीं किंबा देई परिबे मध्य नहीं ठीक अच्छी तो जहाँ भी किसी आर्थिक सहायता पाइबा कथा आपण मैंने तुरंत किंतु पाइबे कारण एपाई जिलापाल बीडीओ तहसिलदार मानक निर्देश होती आउ परे परे एबे मिल आपण मानक उत्तर ओडिशा उत्तर उपकूल ओडिशा आभ्यंतरीण ओडिशा जिला मानक परे परे जेहेतु वर्तमान भी लगाण वर्षा प्रबल वर्षा लगिक रही है दक्षिण ओडिशा जिला मानक बन्या परिस्थिति सेठी आउ संगीन हो पाए आपणकर ई सती कोलाम नदी में बन्या आसीपे विभिन्न एरिया मानक जलबंदी परिस्थिति हो पाए तो तेणुक आसंता 3-4 दिन पर सेठी भी क्षयक्षतिर आकलन करके रिपोर्ट प्रदान कर माने आर्थिक सहायता पाइबे ता सहित उत्तर ओडिशा उत्तर उपकूल ओडिशा जिला मानक बर्तमान जो एरिया मानक अधिक बन्याग्रस्त एरिया थिला जेमिति कि आपनकर भोगराई हो जाजपुर किसी एरिया हो भद्रक चांदबाली धामनगर भंडारी पोखरी हो किंबा भोगराई बालियापाल जलेश्वर आपनकर बस्ता ए सब एरिया मानक जहाँ भी किसी क्षयक्षति होइथिबो पाखापाखि 40-45 पंचायत जनसाधारण माने बन्या घर थिले समस्त को आर्थिक सहायता दे दिया जिवो किंतु ता पूर्व जानिक रखंतु ए सब जिला मानक पुणी आगको वर्षा जारी रहिबो आपनकर बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर कटक खोर्धा पुरी नयागढ़ गजपति गंजाम अनुगुल ढेंकानाल सहित कंधमाल कोरापुट मालकानगिरी नवरंगपुर रायगड़ा बौद्ध बलांगीर सोनपुर संबलपुर बरगड़ देवगढ़ झारसुगुड़ा ए सब जिला मानक षोलपुर मध्यम धरणर वर्षा मझिरे मझिरे हेवी रेनफॉल बा प्रबल वर्षा तापर पर आपणकर दक्षिण ओडिशा जिला मानक प्रबल अति प्रबल मझिरे मझिरे एक्सट्रीमली हेवी रेनफॉल बा अत्यंत प्रबल वर्षा 200 मिलीमीटर ऊर्ध्व वर्षा रेकर्ड हो पाए कोरापुट मालकानगिरी नवरंगपुर रायगड़ा स्पेशली ये 4टी जिला ता सहित गजपति गंजाम एमती स्थिति सृष्टि हो पाए से निहाती सतर्क सचेतन रे आगको आउ परिस्थिति कौन सृष्टि होची को जिला मानक वर्षार परिमाण आहरी केते अधिक मात्रा वृद्धि पाइब पर्टिकुलरली आपण जिला मानक आपण ब्लॉक एरिया मानक कौन स्थिति रसबूर अपडेट पाइबे केमी चैनल टी सब्सक्राइब कर पाखे आस घंटी ऑल कले से वीडियो तुरंत आपण मोबाइल जाकि पहुँची वीडियो भल लगे बहुमात्रा समस्त पाखक सेयार करूँ बड़ वर्षा बड़ बन्या समस्त को निश्चित सचेतन करने सहित छोटिया लाइक वीडियो देवाई भूलें जय जगन्नाथ वंदे मातरम।